ओम नमो नारायणा। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। जय श्री कृष्णा। राधे राधे। जय माता दी। हर हर महादेव। जय भोलेनाथ। आज जानकारी लेके आए हैं, अगर आपके साथ ऐसा होता है तो आपकी विनती आपके इष्ट देव तक पहुंच रही है। जब हम भगवान की पूजा करते हैं, आराधना करते हैं, तो हम कहीं ना कहीं भगवान से जुड़ना भी प्रारंभ कर देते हैं। शुरुआती दौर में हमारी आध्यात्मिक ऊर्जा इतनी अधिक नहीं होती है कि हम भगवान से जुड़ पाएँ। शुरुआती दौर में धीरे धीरे हमारे अंदर का विकार का अंत हो रहा होता है। जब हम मंत्र पढ़ते हैं या पूजा करते हैं या भगवान की आरती करते हैं या आध्यात्मिक रूप से हम भगवान के सामने उपस्थित रहते हैं, मानसिक रूप से भी उपस्थित रहते हैं और शारीरिक रूप से भी उपस्थित रहते हैं, तो कहीं ना कहीं हमारे मन का विकार धीरे धीरे करके उसका अंत हो रहा होता है। जब विकारों का अंत होता है और उसके बाद में धीरे धीरे क्या होता है, जो आपके अंदर विचार आते रहते हैं लगातार, तो वो उन विचारों का भी धीरे धीरे अंत होने लगता है। जब उन विचारों का और विकारों का अंत होने लगता है तो उन विचारों और विकारों की जगह आध्यात्मिक ऊर्जा अपनी जगह बना लेती है। जब आध्यात्मिक ऊर्जा आपके अंदर जगह बना लेगी, तब आप भगवान से धीरे धीरे जुड़ना शुरू हो जाते हैं। अभी बहुत सारे व्यक्ति ऐसे हैं जो साधनाएं करते हैं, उपासना करते हैं, या बहुत सारे व्यक्ति ऐसे जो मंत्रों को संकल्प लेके जपते हैं मंत्रों को सिद्ध करने के लिए, लेकिन सिद्धि नहीं मिल पाती है। कभी कभी ऐसा होता है कि हम उस सिद्धि के लायक ही नहीं होते हैं। जैसे आप समझ लीजिए कि कोई 220 वोल्ट का जो मतलब बल्ब है, अगर उसको 440 वोल्ट या 11,000 वोल्ट में डायरेक्ट लगा देंगे तो बल्ब का क्या होगा? बल्ब में ब्लास्ट हो जाएगा, टूट जाएगा, बिखर जाएगा, खंड खंड हो जाएगा। इसी तरह से हमारा शरीर भी होता है, हमारी आत्मा भी होती है और हमारे अंदर की ऊर्जा भी होती है। तो जो सिद्धि होती है, आप उसको ये समझिए वो 11,000 वोल्ट है। वो 11,000 वोल्ट आप झेलने लायक हो या नहीं हो, जब आप झेलने लायक होगे, बन जाओगे, तब वो सिद्धि आपको मिलेगी। ऐसे नहीं होता है कि आपने कहीं से सुना, आपने कहीं से देखा, आपने उसके लाभ देख लिए कि ऐसा हो जाएगा तो ये होगा वो होगा, और आपने उस लालच में, या हम ये नहीं कह रहे कि आप लालच करते हैं, एक हम मानसिक दशा बता रहे हैं कि वो सोच के आपने मंत्रों का जप करना शुरू कर दिया कि इतने लाख कर लेंगे तो मेरा सिद्ध हो जाएगा। हम चाहे उस जप में आपका मन लगे ना लगे, लेकिन बस आप खाली काउंटिंग कर रहे हैं कि आज मैंने 11,000 कर लिया, आज मैंने 1100 कर लिया, या जो भी कर लिया आपने, तो उस चीज़ से आपको सिद्धि नहीं मिलेगी। सिद्धि आपको तभी मिलती है जब आपके अंदर आध्यात्मिक ऊर्जा विकारों की जगह अपना जगह बना लेती है। जब आपके अंदर जो गलत विचार होते हैं या गलत भावनाएं होती हैं वो सारी ख़त्म हो जाती हैं और वहाँ पे आध्यात्मिक ऊर्जा आने लगती है, बनने लगती है। और जब वो आध्यात्मिक ऊर्जा उस जगह पे बन जाती है तो वो ऊर्जा भगवान की ऊर्जा के समतुल्य हो जाती है, या भगवान की ऊर्जा से जुड़ने लगती है, आपके इष्ट देव की ऊर्जा से जुड़ने लगती है। तो आप जब लगातार बहुत दिन तक पूजा करते रहते हैं तो एक समय एक ऐसा आता है जब आप भगवान से जुड़ने लगते हैं। जुड़ते कैसे हैं? आपका मन भावुक हो जाएगा। कभी कभी आपको ऐसा लगेगा कि आप फोटो देख रहे हैं और भगवान आपको देख के मुस्कुरा रहे हैं। कोई और देखेगा तो उससे समझ में नहीं आएगा, लेकिन आप भगवान को देखेंगे तो आपको ऐसा लगेगा वो मुस्कुरा रहे हैं। जैसे आप आरती करेंगे माँ की, तो माँ आपको लगेगा कि माँ मुस्कुरा रही हैं आपको देख के। इसी तरह से अगर आप भोलेनाथ की आरती करेंगे तो ऐसा लगेगा भोलेनाथ आपको आशीर्वाद दे रहे हैं, माँ लक्ष्मी आपको आशीर्वाद दे रही है, भगवान विष्णु आपको आशीर्वाद दे रहे हैं, या हनुमान जी आपको आशीर्वाद दे रहे हैं। इस तरह की अनुभूतियाँ होने लगती हैं जब आप लगातार अपनी आध्यात्मिक ऊर्जा को बढ़ा लेते हैं। आध्यात्मिक ऊर्जा बढ़ा लेना इसलिए भी आवश्यक है क्योंकि ये आपके बहुत सारी चीज़ों में काम आती है। जब आपकी उम्र निकल जाती है, जब आप एक ऐसी अवस्था में पहुंच जाते हैं कि जब आपका जीवन ख़त्म होने वाला होता है, तब ये आध्यात्मिक ऊर्जा आपका साथ देती है। आप ये खुद सोचिए कि जब आपकी उम्र निकल जाएगी, आप चलने लायक नहीं रहोगे, बोलने लायक नहीं रहोगे, उस समय आप अध्यात्म क्या करोगे? उस समय आप भगवान को उपासना क्या करोगे? आप भगवान की साधना कैसे करोगे? नहीं हो पाएगा। तो जब आपके पास समय है तब आपने किया नहीं, जब आपका समय निकल जाएगा उसके बाद करने से कोई लाभ नहीं है। तो जब आप उपासना करते हैं, साधना करते हैं, या आध्यात्मिक ऊर्जा आपकी बहुत बढ़ जाती है, तब आपको इस तरह से अनुभव होने लगते हैं। आपके मन के विकारों का जब अंत हो जाता है, विचारों का अंत हो जाता है, तो भगवान से आप जुड़ जाते हैं और आपके अंदर एक भावुकता पैदा हो जाती है। आपके आंखों से आंसू निकलने लगते हैं। जैसे आप नवरात्रि का व्रत हैं, 9 दिन व्रत रहे, आखिरी दिन जब माँ के जो सामान वगैरह होता है, जब माँ की जो आखिरी पूजा होती है उसके बाद में उनका सामान का विसर्जन होता है, तो आप
उस समय ऐसे भावुक हो जाओगे जैसे लगेगा कि माँ आप सबको छोड़ के जा रही हैं। इस तरह से अनुभव होते हैं। तो आप समझ लीजिए कि उस समय जो आपकी आवाज़ होती है अंतरात्मा की, या जो आपके अंदर विनती होती है भगवान को करने के लिए, हे प्रभु मेरा ऐसा कर देना या मुझे अपना आशीर्वाद देना, वो विनतियाँ स्वीकार हो जाती हैं आपकी। भगवान उन विनतियों को तुरंत सुन लेते हैं, या उस समय वो पल एक ऐसा पल होता है कि उस समय आप जो भी भगवान से कहेंगे वो स्वीकार हो जाता है, क्योंकि आप उस समय जुड़े होते हैं भगवान से। तो इस तरह से भगवान से हम जुड़ भी जाते हैं जब हम लगातार पूजा करते हैं या साधनाएं करते हैं या उपासना करते हैं। आशा है आज की जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट्स में जय माता दी, जय श्री कृष्णा, ओम नमः शिवाय लिखिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।